हाय फ्रेंड्स, चलो आप सभी कैसे हैं? आप लोग मस्त होंगे। देखिए ये बूम प्रेशर है। ये जो वसई विरार का जो रेलवे स्टेशन बन रहा है, इससे पहले का एक स्टेप जो नदी पड़ता है उसी पे क्या है, ये देखिए ये काम चल रहा है। बहुत ज़्यादा टावर, क्रेन टावर, पाइलिंग मशीन, ये जो पीलापन दिखाई दे पाइलिंग है, पाइलिंग मशीन है। देखिए नज़ारा, क्या शानदार नज़ारा देखिए भाई। ये बूम प्लेसर है। देखिए अपर का सफाई कर रहा है बंदा। वे लोग लेके जा रहे हैं नीडल मारने के लिए सब मशीन। ये पाइलिंग वाला मशीन है जो पाइलिंग करता है। उधर भी देखिए कितना बड़ा बड़ा टावर, क्रेन, जो भी हो, टावर हो, एक्सकवेटर हो, कोबेल हो, सब खड़ा है यहाँ। बहुत शानदार नज़ारा। That's amazing. ये सफाले है। किसी फिल्म के सीन से कम नहीं है भाई। पूरा देखिए, बहुत मज़ा आएगा।